एड़ी दर्द कर रहा है? नहीं। अब कमर बताइए, कमर, कमर पे ठीक हो गया? अभी हाथ उठा के देखिए। क्या? हाँ, झुक के देखिए। हाँ, झुकिए, झुकिए, चेक कीजिए, झुक के चेक कीजिए, चुक तुम मेरे सामने सब चेक कीजिए। अब तो छू ले रही, सब कर ले रही। अब चेहरे पे खुशी आ गई, इससे बढ़ के क्या हो सकता है?